हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। मैं डॉक्टर प्रीति आप सबका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आजकल जो मौसम हो रहा है, कभी बारिश कभी तेज धूप, तो इसकी वजह से हमारे बच्चे जो है वो सबसे ज्यादा कफ से इन्फेक्टेड हो जाते हैं। तो आज हम कफ की बहुत ही अच्छी मेडिसिन के बारे में जानेंगे, बहुत ही अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ में इसे लाइक भी करें और मेरे साथ वीडियो के लास्ट तक बने रहें। आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है। कफ जो है वो हमारे बॉडी का एक रिफ्लेक्टरी एक्शन है, यानी कि एक रिफ्लेक्स एक्शन है। हमारी बॉडी में हर चीज का एक एक्शन होता है। तो जब हमारी बॉडी में किसी भी तरह का म्यूकस डिस्चार्ज होने लगता है, उसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। कई बार हम स्मोक या कोई गैस को इनहेल कर लेते हैं, उसकी वजह से। कई बार हमारा खाना जो है वो प्रॉपरली फूड पैसेज की जगह हमारे एयर पैसेज में चला जाता है, उसकी वजह से भी। और कई बार नॉर्मल इन्फेक्शन की वजह से भी, मौसम जब बदलता है तो कोल्ड की वजह से भी हमारे बच्चों को, बड़ों को, किसी को भी कफ का जो इन्फेक्शन हो सकता है, यानी कि उनको कफ की प्रॉब्लम हो सकती है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जो कफ का एक रामबाण इलाज है। होम्योपैथी में बहुत सारी कफ की मेडिसिन आती हैं और सबका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। लेकिन पर्सनली मैं जिसको अपने क्लिनिक में सबसे ज्यादा इस्तेमाल करती हूँ और जिसका रिजल्ट मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है, मैं आज आपको उसी कफ सिरप के बारे में बताने वाली हूँ। ये देखिए, आपको शायद दिख गई होगी टसेटिन कफ सिरप। फ्रेंड्स, ये जो कफ सिरप है ये दो तरह की टेस्ट में आती है। एक नॉर्मल टसेटिन कफ सिरप और दूसरी जो होती है, जो कि मेरे पास अभी खत्म हो गई है, वो आती है टसेटिन विद जिंजर। मैं जनरली दोनों का ही बहुत ज्यादा इस्तेमाल करती हूँ, लेकिन टसेटिन विद जिंजर का ज्यादा इस्तेमाल करती हूँ क्योंकि होम्योपैथिक डॉक्टर्स के पास ज्यादातर जो पेशेंट जब आते हैं, स्पेशली मेरे यहाँ एरिया के, कि जब वो बहुत सारी दवाइयां खा चुके होते हैं और उनको कोई भी असर नहीं आता है और वो ठीक नहीं हो रहे होते हैं, तब वो होम्योपैथिक डॉक्टर का रुख करते हैं। तो फ्रेंड्स, तब मैं उनको टसेटिन विद जिंजर देती हूँ। इनका टेस्ट जो है वो बहुत ही अच्छा है। आप बच्चों में, बड़ों में, बूढ़ों में, हर किसी में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका जो टेस्ट है वो बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। बच्चे इसको एज ए टॉनिक पीने लगते हैं। फ्रेंड्स, टसेटिन कफ सिरप का भी बहुत अच्छा रिजल्ट है, साथ में जिंजर वाले का भी बहुत अच्छा रिजल्ट है। दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है, दोनों की पैकिंग में थोड़ा सा डिफरेंस है। ये जो है नॉर्मल जो टसेटिन है, ये आता है ग्रीन कलर की पैकिंग में, और टसेटिन विद जिंजर जो है वो आता है ऑरेंज कलर की पैकिंग में। मैं पिक्चर लगा रही हूँ, आप देख सकते हैं। दोनों ही टसेटिन में सेम कॉम्बिनेशन ऑफ मेडिसिन डलता है, लेकिन उसमें सिर्फ जिंजर एक ऐड कर दी जाती है, बस दैट्स इट। इसके अलावा दोनों में कोई भी डिफरेंस नहीं है। दोनों में 5 रुपए का डिफरेंस है। ये 80 रुपीज की आती है और विद जिंजर वाला जो टसेटिन कफ सिरप है वो 85 रुपीज का आता है। ये शॉबे कंपनी के हैं, आपको इजीली किसी भी होम्योपैथिक स्टोर पर अवेलेबल हो जाएंगे। फ्रेंड्स, टसेटिन में मेनली 4 मेडिसिन डाली जाती है। ब्रायनिया, जो कि बहुत ही अच्छा काम करती है ड्राई कफ में, यानी कि आपका जो म्यूकस मेम्ब्रेन है वो ड्राई हो गया है और बहुत ज्यादा खड़खड़ की आवाज के साथ आपको खांसी आ रही है, उस केस में ब्रायनिया बहुत अच्छा काम करती है और ब्रायनिया इसमें डाली गई है। दूसरी जो मेडिसिन है वो डाली गई है इसमें यूकेलिप्टस। यूकेलिप्टस जो है ये बहुत ही अच्छा एक हेल्थ टॉनिक है, लेकिन इसका कफ में भी बहुत अच्छा रिजल्ट है। क्रॉनिक कफ में ये बहुत अच्छा काम करता है, साथ में ही अस्थमा में भी ये बहुत अच्छा काम करता है। तीसरी जो मेडिसिन इसमें डाली गई है वो है एसिड सल्फ। एसिड सल्फ जो है वो कंजेशन में बहुत अच्छा काम करती है, क्रॉनिक कफ में बहुत अच्छा काम करती है, और जो म्यूकस डिस्चार्ज हो रहा होता है बहुत ज्यादा, उसको कम करने में बहुत ज्यादा हेल्प करती है, यानी कि ये म्यूकस डिस्चार्ज को ट्रीट करती है। चौथी जो मेडिसिन इसमें डाली गई है वो है इपिकॉक। इपिकॉक स्पेशली बच्चों में कफ में बहुत अच्छा काम करती है, जब बच्चों को खांसते खांसते वॉमिटिंग आ जाए, क्योंकि बच्चे जो हैं वो अपना कफ निकाल नहीं पाते हैं प्रॉपरली।
उनको पता ही नहीं होता कि कफ को किस तरह से बाहर निकालना है। तो उस केसेस में एपिकॉक बहुत अच्छा काम करती है। एपिकॉक जो है वो कफ को सॉफ्ट करती है, साथ में ही एपिकॉक अगर आपको खांसते खांसते उल्टी आती है तो उस केस में भी बहुत अच्छा काम करती है। तो ये चारों ही मेडिसिन, दोनों ही टसेटिन और टसेटिन विद जिंजर दोनों में ही डाली गई है और दोनों ही बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है और बहुत ही अच्छा काम करती हैं कफ को ट्रीट करने में। मैं अपने क्लिनिक में ज्यादातर पेशेंट को यही देती हूँ और मैंने पर्सनली भी इसको इस्तेमाल किया है। जब मेरे बच्चों को हल्की फुल्की खांसी होती है तो मैं हमेशा उनको टसेटिन कफ सिरप पिलाती हूँ और एक ही खुराक में उनको काफी अच्छा असर दिखाई देता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी इस तरह की प्रॉब्लम से परेशान हैं तो आप टसेटिन कफ सिरप को एक बार जरूर ट्राई करके देखिए। आप देखेंगे कि आपको इसके काफी अच्छे रिजल्ट्स मिल रहे हैं। तो आज का वीडियो यहीं तक। अपना ध्यान रखें। टेक केयर। बाय बाय।